सुंदरवन विश्व का सबसे बड़ा मैंग्रोव जंगल है और आज हम इस जंगल के राजा से आपको रूबरू कराएंगे। द रॉयल बंगाल टाइगर। यह जितना आकर्षक है उससे कहीं ज्यादा सातिल और खूंखार भी है। एक समय में इसकी संख्या कई हजारों में थी। आज ये सिमटकर लगभग 100 में हो गई है। इसकी विलुप्त होती उपस्थितियां एक चिंता का विषय है और वन्य संतुलन के लिए भी खतरा है। भारत में बाघों की घटती आबादी के कारण वर्ष 1973 में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत हुई। इसी के तहत भारत सरकार ने रॉयल बंगाल टाइगर को राष्ट्रीय पशु घोषित किया है।